बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये सेंट्रो गाड़ी एक बहन जी हमारे पास लेके आई हैं। इस गाड़ी के अंदर मसला ये है कि एक तो इसका व्हील जो है ऊपर से बहुत ज़्यादा बाहर निकला हुआ है, और दूसरा जो है इस गाड़ी के व्हील में से आवाज़ भी बहुत ज़्यादा आ रही है, और ब्रेक भी बिल्कुल जो है वो तकरीबन फ़ेल हो चुकी हुई है। इसको जैक पर उठा के ऐसे हिलाया तो बिल्कुल जो है ना ये हिल रहा है। ठीक है, गाड़ी का फॉल्ट सीधा सा है, लेकिन इसमें एक छोटा सा जो है वो मैसेज है, इसलिए वीडियो पूरी देखिएगा। तो ये व्हील देखें बिल्कुल हिल रहा है, तो इसको जो है वो मैंने चेक करके बताया कि बाजी इसका जो है मेरी बहन इसके अंदर एक बेरिंग होता है व्हील के अंदर, वो टूट चुका हुआ है। तो ये ऐसे हमने खोला और खोल के उनको दिखाया कि बाजी इस तरह का जो है ये बेरिंग इसके अंदर होता है, ये इसका पुर्जा जो है ये टूट चुका हुआ है। तो खैर उन्होंने काम करवाने से पहले पूछा कि भाई इसके कितने पैसे। तो मैंने फ़ोन करके पार्ट्स वाले से पूछा, तो उन्होंने एक चाइना टाइप का बेरिंग था, वो उन्होंने 1800 रुपये का बेरिंग बताया। 200 रुपया खरादिए की मजदूरी थी, जिन्होंने ये बेरिंग जो है अंदर से निकालना है और प्रेस के साथ अंदर दोबारा प्रेस करना है, क्योंकि ये बेरिंग हथौड़े के साथ हम अंदर नहीं लगा सकते। 1800 और 200 2000 हो गया। और उसके बाद जो है इसके अंदर कुछ चीज़ें जो है वो हमने अपने पास से भी डाली, उन चीज़ों के पैसे डाल के भी जो है वो मैंने टोटल उनको जो है वो तकरीबन 3200 या 3300 रुपया बनता था बताया, विद हमारी मजदूरी। तो अच्छा, वो मैंने जब पैसे बताए कि बहन इतने पैसे बनते हैं, तो वो जैसे कोई बंदा नर्वस हो जाता है ना, इस तरीके से वो शायद कंफ्यूज थी। तो वो कहने लगी भाई नहीं आप ऐसा करें, हमें 3500 में सारा कर दें। तो मैंने कहा मेरी बहन मैं आपको 3300 रुपया बता रहा हूँ, 3200 या 3300, 3300 रुपया बता रहा हूँ, और आप मुझे 3500 ज़रूर देना चाह रही हैं। तो कहने लगी नहीं नहीं भाई ठीक है, फिर आप हमें 3000 में करके दें। तो खैर जो है ये वाला हमने एक नया बेरिंग जो है ये वाला लगवाया। ठीक है, इसके अंदर ये इसकी प्ले तो ख़त्म हो गई, और ये बेरिंग का जो है मैं आपको बिल भी दिखा देता हूँ। ये वाला बेरिंग था, ठीक है जी, यूरो पावर इस तरह से, ये पुराना बेरिंग है इनका, बिल्कुल फारिग हो चुका हुआ था। और इसका जो है ये बिल भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि जनाब ये देखें, ये 1800 रुपये का बिल है, ये बेरिंग का बिल है। उसके बाद ये 200 रुपया खरादिए ने लिया है भाई ने, जिन्होंने अंदर से निकाला और प्रेस किया है। उसके बाद इसके और भी काफ़ी सारे काम होने वाले थे। इसके एक्सल के जो हैं वो बूट वगैरह फटे हुए हैं, और अंदर से जो है इसका अच्छा एक्सल वगैरह का तो काम चले होने वाला है। वो मैंने उन्हें बता दिया था कि बाजी ये खर्चे का काम, ये आप जाके अपने टेक्नीशियन से जहाँ से परमानेंट काम करवाती हैं वहाँ से करवाएं। और उसके बाद जब गाड़ी खोली तो इसका अंदर से जो है ये वाला एक ब्रेक पैड भी जो है ये सिर्फ एक ही निकला, दूसरा इसके अंदर था ही नहीं इस व्हील के अंदर। तो खैर ये भी हमने एक अपने मैकेनिक भाई से रिक्वेस्ट की, तो उनकी वर्कशॉप से हमें पुराने पैड जो हैं वो मिल गए, तो ये भी उनको हमने डाल दिए। और ऊपर से जो है वो ब्रेक ऑयल जो है वो भी डाल दिया। खैर सारी मजदूरी सारा कुछ करके जो है वो टोटल हमने सिर्फ इनसे 3000 रुपया लिया। और इसका ये देखें गाड़ी का जो है ना ये रूटर जो है ये भी बिल्कुल तवा जिसको हम कहते हैं, ये भी बिल्कुल फारिग हो चुका हुआ है। तो सिर्फ मैसेज यही है मैकेनिक भाइयों से कि अगर आपके पास कोई लेडीज़ आती हैं, ठीक है, कोई बहन आती हैं, तो खुदारा उनको जो है वो बड़ी मुनासिब सी जो है वो मजदूरी लगाया करें, क्योंकि लेडीज़ तो लेडीज़, हमारे यहाँ जो जेंट्स हैं मर्द हजरात वो पजल हो जाते हैं वर्कशॉप्स में आकर कि यार हम काम किस तरीके से करवाएं, मतलब समझ नहीं उन्हें आ रही होती। ठीक है, तो बस रिक्वेस्ट यही है कि अगर कोई लेडीज़ आपके पास आती हैं, कोई बहन आती हैं, तो उन्हें जो है वो बड़ी पूरी सी मजदूरी लगाया करें। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।